अभी हम लोग चेक करेंगे कि इस पैनल टेस्टर को कितना वोल्ट पे रखना है और कैसे इसको चेक करेंगे। जैसे हम लोग अभी डिस्प्ले ओपन करते समय उसके बोर्ड के साथ मैंने चेक किया था और ये हमारे अब लैब में आ चुका है एलईडी पैनल। तो इसको कैसे चेक करेंगे पैनल टेस्टर के थ्रू और कितना वोल्ट पे रखेंगे, ये मिस्टर सुदेश अभी बताएंगे आपको। जैसे पैनल में 32 इंच का, इसको हम 12 वोल्ट पर चेक करते हैं। तो 12 वोल्ट चेक करने के लिए हम इसको हम यूज़ कर रहे हैं डिस्प्ले पैनल टेस्टर। देखिए कई सारे आपको बटन दिख रहे हैं आपको, यहाँ पर रेड लाइट दिख रही है 3 वोल्ट की, ये लाइट है 5 वोल्ट की, ये 12 वोल्ट की। तो हमको इसको 12 वोल्ट रखना है। इसके लिए आपको जो इसमें 3 वोल्ट आ रहा है, एक 3.3 वोल्ट आ रहा है और दूसरा 5 वोल्ट आ रहा है और तीसरा 12 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, 3 वोल्ट आ रहा है। तो इसको 32 इंच को चेक करने के लिए क्या करेंगे आप? 12 वोल्ट पे रखेंगे इसको, 12 वोल्ट पे रखेंगे। तो 12 वोल्ट पे क्यों रखेंगे? ये 32 इंच का पैनल है तो 12 वोल्ट पे चलता है, इससे कम वोल्ट में नहीं चलता है। अच्छा ठीक है। और उसको चेंज करने के लिए वहाँ जो 3 बटन दिए गए हैं, इसमें मिडिल बटन को दबा कर रखेंगे। मिडिल बटन को दबा के रखेंगे। तो मिडिल बटन को किस लिए दबाएंगे? वोल्ट चेंज करने के लिए। वोल्ट चेंज करने के लिए। ठीक है, कीजिए। बाइक में आ गया आपका, ठीक है, 12 वोल्ट हो गया। ठीक है, उसको केबल लगाना होगा आपको। हर पैनल के हिसाब से केबल अलग होता है, तो आप सिलेक्ट चेक कर लें कौन सा किसमें पैनल के अकॉर्डिंग हम लोग केबल को लगाएंगे, केबल चेक करके। ठीक है, आपको ये नंबर रेजोल्यूशन नंबर सेट करना होगा हमको। ठीक है। 32 इंच हम रखते हैं 24 में। 32 इंच के 24 में हम लोग सेट करते हैं इसको। इसको ऑन करेंगे। ऑन हो गया। देखिए ये आपका पैनल अब ऑन हो गया। ठीक है, इसमें अलग अलग कलर भी आते हैं इस टेस्टर से। मल्टीपल पैटर्न हम चेक कर सकते हैं, मल्टीपल पैटर्न पे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस साइड देखिए इसमें आज प्रॉब्लम ये वाली है। प्रॉब्लम ये है कि इसमें मल्टीपल लाइंस आ रहे हैं। एक बार लाइन दिखाएंगे। हाँ, लाइंस आ रहे हैं, लाइंस आ रहे हैं। और इस कॉफ को हम लोग प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले यहाँ पे प्रेस कर रहे हैं कॉफ को, तो ये लाइन देखो आप रिमूव हो रहा है, लाइन रिमूव हो रहा है कॉफ को प्रेस करने से। ठीक है, कॉफ को प्रेस करने के बाद देखो आपका सारा लाइन रिमूव हो गया। मैं यहाँ पे कॉफ को दबा रखा हूँ। ठीक है, और आपका सारा लाइन ये रिमूव हो चुका है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि आपका ये कॉफ खराब हो चुका है। ठीक है, कॉफ को रिप्लेस करेंगे तो ये पैनल हमारा ओके हो जाएगा। ठीक है, और पैनल टेस्टर का हम लोग इसी तरह से यूज करते हैं।